ये संतरे कैसे थे? संतरे। मुझे तो ये काकड़ी। हाँ, तलो तलो ला। ये थोड़ी सी हरी मिर्च और धनिया डाल दो। बीमारी सब यहाँ भर भर के। नहीं चाहिए। सर्दी खांसी लगी है पीछे, डर डर के ना जी, डर डर के। बस मानसून में 2 स्पून डाबर च्यवनप्राश ले ले रे।